पेट्रोल की वजह से इंजन नॉकिंग करता है, बिल्कुल ये एक मेन रीज़न है। जब आप अनऑफिशियल फ्यूल स्टेशन पे जाते हैं, 2 नंबर पेट्रोल जो बिकता है आजकल, पेट्रोल प्राइसेस हाई होने की वजह से, जब से राइज हुई हैं पेट्रोल प्राइसेस, तब से जो है 2 नंबरी बहुत बढ़ गई है पेट्रोल में। तो इस वजह से ईरानी तेल के नाम से वो पहचाना जाता है। जब वो आपकी गाड़ी में डलता था, मतलब इंजन के अंदर चलता है, तो वो बर्न नहीं होता है। जब बर्न नहीं होता, उसकी लेयर्स केस बनती रहती हैं सिलेंडर के अंदर। जब वो प्रेशराइज, मतलब इतना प्रेशर क्रिएट कर देती हैं कि उसका जो कंप्रेशन प्रेशर होता है वो बहुत हाई हो जाता है, जिसकी वजह से या तो आपका पिस्टन डैमेज हो जाता है गाड़ी का, या सिलेंडर बोर्ड डैमेज हो जाता है। तो इन केस अगर आपको नॉकिंग फील होती है, तो मैं आपको रिकमेंड ये करूँगा, गाड़ी को हार्शली जो है वो एक्सीलरेट ना करें, स्मूथली गाड़ी को चलाएं। और जब भी आप फ्यूल स्टेशन, किसी भी ऑफिशियल फ्यूल स्टेशन के करीब जाते हैं, तो वहाँ से हाई ऑक्टेन का रिफिल करवा लें, ताकि जो है जो गंदा पेट्रोल आपके इंजन में डल गया है, मतलब कंज्यूम हो रहा है, वो जो है जल्द से जल्द जो है वो उसका एग्जिट हो जाए। थैंक यू वेरी मच।